अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मदिन वाले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? आपके घर में सब कैसे हैं? आपकी मामा कैसी हैं? आपके पापा कैसे हैं? आपके बहन भाई कैसे हैं? आपके रिलेटिव्स कैसे हैं? सब कैसे हैं? कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। शहजादे साहब गए हुए हैं ट्यूशन। आपको पता है कि हम लोगों ने अभी घर शिफ्ट किया था। तकरीबन कितना टाइम हो गया, हमें साल होने वाला है, या अपनी पिछले जून में आए थे। अभी है तकरीबन 3-4 मंथ। तो तब उसका हमने स्कूल लीव करवाया था अभी दिसंबर में। तो अभी उसका हमने न्यू एडमिशन करवाना है इधर कहीं आसपास, क्योंकि वो पुराना घर छोड़ दिया था, तो इधर आसपास कहीं एडमिशन करवाना है। तो हमने अभी उसको ट्यूशन में एडमिशन दिलवाया है ताकि वो अच्छा सा टेस्ट प्रिपेयर करे, क्योंकि जिस भी स्कूल में उसको एडमिशन करवाएंगे वो सबसे पहले टेस्ट लेंगे, और अगर टेस्ट क्लियर नहीं होगा तो उसको 4 की जगह 3 में बिठा देंगे। तो इसलिए हमने उसको बिठाया हुआ है कि यार आप ट्यूशन जाओ, थोड़ा पढ़ो छोड़ो, थोड़ा एग्जाम की तैयारी करो। तो वो भी ट्यूशन से आ जाए, फिर व्लॉग का स्टार्ट लेंगे, फिर सोचेंगे कि आज हमने क्या व्लॉग बनाना है। व्लॉग जो भी होगा बड़ा इंटरेस्टिंग होगा। मेरे पास कोई 10-12 आइडियाज़ आज मैंने देखे हुए हैं भाई, 10 से 12 आइडियाज़ मेरे पास हैं। सेइंग यस है, Q&A है, 24 आवर्स नो टॉकिंग है, मतलब बहुत अच्छे मेरे पास आज कंटेंट पड़े हुए हैं, जो मुझे बनाने में भी मज़ा आएगा और आपको देखने में भी मज़ा आएगा। इसी के साथ साथ आपको पता है कि मेरा और ईमान का होने वाला है टिकटॉक लाइव पे मैच, जो कि मतलब हिस्ट्री का बहुत बड़ा मैच कहला सकता है। लाइक के यार, इतनी बड़ी पनिशमेंट ये है कि अगर मैं जीत गया तो ईमान आपकी बन जाएगी भाभी, और अगर मैं हार गया तो ईमान बन जाएगी मेरी सिस्टर। मतलब यार दोनों पनिशमेंट ही मतलब बहुत मजे की पनिशमेंट्स हैं। जीता तो ईमान मेरी लाइक एंगेजमेंट हो जाएगी, और अगर हारा तो ईमान मेरी बहन बन जाएगी। देखते हैं कि क्या होता है, या तो एंगेजमेंट होगी या तो भाभी बने, या तो बहन बनेगी। सो लेट्स सी, अभी बहुत कुछ देखना बाकी है। A few minutes later. मम्मा जी, व्हाट अबाउट ईमान? ईमान कैसी लगती है आपको? अच्छी बच्ची है, बेटियां सबकी अच्छी होती अच्छी लड़की है, देखो हिजाब भी करती है और कितना अच्छा बोलती है। तो आपको क्या लगता है मेरी शादी नहीं चाहिए उसके साथ? अब हर जो लड़की अच्छी लगे उसे शादी का तो नहीं बंदा सोचता ना। अच्छा। अच्छी तो मुझे बहुत लगती। तो मम्मा आपने ना सबसे पहले दुआ करनी मेरे लिए कि ईमान के साथ मेरा होने जा रहा है टिकटॉक लाइव का मैच। अच्छा। ठीक है, उसमें हमने 2 शर्तें रखी हुई हैं। सही। अगर मैं जीत गया तो वो आपकी बन जाएगी बहू। अच्छा। है नॉन सैयद है, लेकिन फिर आपको कंप्रोमाइज करना पड़ेगा। सही। ठीक है, सैयद नहीं है वो। और दूसरी तो मैंने पसंद किया हुआ वो। आपने किसको पसंद कर लिया है? अम्मा मुझे पहले मेरी बात कंप्लीट करने दो। अच्छा, मैं आपको बता रहा था कि अगर ईमान मतलब मैं जीत जाता हूँ तो ईमान आपकी बन जाएगी बहू, ठीक है। और अगर मैं हार जाता हूँ तो ईमान बन जाएगी मेरी बहन। मतलब मेरी एक और बेटी आ जाएगी। एक और बेटा, हाँ जो भी बहू बनेगी तब भी तो बेटी होगी ना आपकी मम्मा। दोनों मतलब दोनों सूरतों में, दोनों केसेस में वो बनेगी आपकी बेटी। लेकिन रिश्ते में फर्क होगा। रिश्ते में फर्क होगा। तो आप मुझे बताओ कि आपको इन दोनों में से कौन सा अच्छा लग रहा है, बेटी वाला, ओ सॉरी बहू वाला या बेटी वाला? रिश्ते दोनों अच्छे हैं, लेकिन डिपेंड करता है, देखोगे होता क्या। मम्मा बस आपने दुआ करनी है कि मैं मैच विन कर जाऊं, ठीक है? एक दफा मैच विन हो जाए फिर देखना आपके कितना मजा आता है। अगर मैं विन कर गया तो मेरी होगी ईमान के साथ एंगेजमेंट। अगर मैं हार गया तो ईमान बन जाएगी मेरी बहन। ठीक है, बस आपने दुआ करनी है अच्छी। जीत की दुआ करूं, क्या करूं? आप मेरी जीत की दुआ करो कि मैं मैच विन कर जाऊं। मम्मा मैंने इस मैच में बड़ा कुछ सोचा हुआ है, तो आप बस दुआ करो कि मैं मैच विन कर जाऊं, ठीक है? चल, जानिया के लिए दुआ की थी, वहां इसके लिए भी दुआ बस ठीक है मम्मा। हाँ वही पढ़ा है नहीं, अभी जाना है वापस। तो अभी क्या करने आया फिर? चले व्लॉग का स्टार्ट लेना है। चल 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 चल। आप लोगों को क्या लगता है कि व्लॉग बनाना आसान बात है? भाई व्लॉग बनाने के लिए पता नहीं कहाँ नहीं चढ़ना पड़ता है यार, कभी इधर कभी उधर, कभी क्या। तो यार अभी हम करने लगे अपना नेशनल एंथम। जो हमारा नेशनल एंथम है, पाक सर जमीन शादबाद, इस तरफ हो, बल्कि इधर ही ठीक है। सो नाउ गाइस, हम लोग लेते हैं आज के व्लॉग का स्टार्ट। व्लॉग का स्टार्ट लेने से पहले मैं आपको बताता चलूं कि ये जो है बेड पे पेशाब करता है। तो अभी करते हैं व्लॉग का स्टार्ट। लेट्स काउंट डाउन 3, 2, 1। वेलकम बैक टू आवर न्यू मजेदार व्लॉग। ये ऐसे कोई अपनी तरह के चूजे लिए हुए हैं, पता नहीं, एक का पर लटका हुआ है, एक मरने वाला है। ये अपनी तरह के क्यों चूजे ले आए भाई?
हैं? क्या? ये अपनी तरह के जूते क्यों लेकर आए? कोई सही हालत में जूते लेकर आता, उनकी हालत देख, पता नहीं मरने वाले बेचारे हुए हुए हैं। हाँ जी, तो फिर आपका भाई फिर से आ गया व्लॉगिंग करने। तो इसके लिए मैं एक चैलेंज लेके आई हूँ कि 24 घंटे तक कुछ भी नहीं बोलेगा। तो व्लॉग अदनान साहब बनाएंगे? नहीं, फिर कौन? मैं हूँ ना, मैं बनाऊंगा। नहीं मतलब 24 आवर्स मैंने बोलना ही नहीं है। हाँ, तो भाई मैं टिकटॉक की वीडियो कैसे बनाऊंगा, मैं अपने दोस्तों से बात कैसे करूंगा, मैं रात को क्रिकेट कैसे खेलूंगा, मैं सब कैसे करूंगा? बस ये चैलेंज है, चैलेंज करना पड़ेगा। क्या चैलेंज करना पड़ेगा? कि कुछ नहीं बोलना। यार कुछ नहीं बोलना नहीं मतलब मैं क्या इशारों से बातें करूंगा फिर? हाँ, जैसे गूंगे बोलते हैं आ ऊ आ ऐसे करके बोलूंगा। हाँ, ये तो फिर चीटिंग वाली बात है। बचे फिर जब मैंने चैलेंज दिया ना फिर तू भागेगा। देना नहीं मतलब अभी मैंने बोलना ही नहीं बिल्कुल, कुछ भी नहीं बोलना। तो व्लॉग कैसे बनेगा फिर? व्लॉग में हूँ ना। नहीं मैं अभी बाहर जाऊंगा वीडियोस बनाने, अभी मैंने टिकटॉक की वीडियो बनानी, फिर रात को अफ्तारी करनी है, फिर रात को क्रिकेट खेलना है, तो मैं बोलूंगा ही नहीं। तो खैर है, ना जाना, ना क्रिकेट खेलना, ना वीडियो क्रिकेट बनानी, खेलना, थप्पड़ मारूंगा ना तो वॉशरूम में बंद कर दूंगा 2 दिन के लिए। अफ्तारी करना ही ना हैं? अफ्तारी करना ही ना। ड्रामे नहीं कर, कोई सही वाला चैलेंज दे। सही, ये सही नहीं है नहीं गाइस, आप लोग बताएं, सही चैलेंज नहीं है? सही चैलेंज है ना। मतलब मैं 24 घंटे तक गूंगा बन के रहूंगा? बिल्कुल। जब सही अल्लाह ने कहा। मुझे जुबान दी है तो मैं गूंगा क्यों बनूं? तो बस 24 घंटे के लिए जुबान काट दो अपनी। सोचते हैं इस बारे में, दो इधर। चले जी, फिर प्रोग्राम हमारा बढ़ चुका है। आज हम बिना बोले व्लॉग बनाएंगे, आपको बताएंगे कि बिना बोले व्लॉग कैसे बनते हैं। मैं ठीक है, ट्यूशन से आ रहा हूँ, अगर मम्मा की ड्यूटी लगा के जा रहा हूँ, अगर तुमने कुछ बोलना ना तो तुम मतलब अभी से नहीं बोलना मैंने। हाँ। चल ठीक है, जा फिर। क्या हुआ है? बोलना नहीं है? 24 घंटे ये तो हो नहीं सकता। तू और बोले ना, ये कौन बनाएगा? तो फिर वॉइस कौन रिकॉर्ड करेगा? दूंगा, लोग टेंशन में आ जाएंगे। क्या बना रही हूँ? ये उतारे के टाइम पता चलेगा। शरबत कौन सा? तू तो मेरे साथ से पूरे से मैं वाकई दूंगे की माँ सब मिलेगा। ओके, जा रहे 24 घंटे। सही है, ठीक है। फिर आन को भी ऐसे चैलेंज देना। अरे कहना क्या चाहते हो? यारा जी मैं इसीलिए नहीं आता कसम से। वो देखा यारा जी, बंदों ने पकड़ लिया उधर, कहते हैं यार पानी नहीं आ रहा वापस।
ਇਹ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੂੰਹ ਨਾਲ ਵੀ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਇਹ ਕੀ ਚੱਕਰ ਹੈ ਯਾਰ जहाज बह लगे हो ओ भाई मारो मुझे मारो मारो मुझे मारो आपसे छोटा वाला वो कौन है रेहान रेहान कहाँ है हाँ, वो उधर है आज बोलना ही नहीं है बोलने का रोजा है चलो फिर चलो चलो जी बाबा जी फिर जान दो आज बोलना नहीं है ठीक है ये की चक्कर है रे ये देखो इधर नवी जुबान शुरू हो गई है इस तरह की जुबान तो मैं पहले नहीं तकी करी 2 hours later. क्या लगता है 5 मिनट है जो बेटा कमजोर हो गया रोजे रख रख ये कब तक 24 घंटे चलते हैं कल तक चलो कोई बात नहीं रेहान को भी भेज देना सब बन गया शरबत टैंक में तू स्लाइड कौन सा वो मैंगो वाला और क्या और भी बहुत कुछ है शामी फ्रूट सैलेड चना चाट और क्या एक चिकन आलू कटलेट हाँ जी तो फिर मजा आ रहा है ओ जी मजा आ रहा है मजा आ रहा है इसमें क्या कर रहा है मैं कर लूंगा मैं बर्दाश्त कर लूंगा ना बोलने से हालत टाइट होगी बस सिर्फ घंटे में सिर्फ 1 घंटे में सिर्फ और सिर्फ 1 घंटे में हालत टाइट होगी ये ना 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 ये मैं तेरे व्लॉग मोबाइल से व्लॉग नहीं बना रहा अपने बना रहा हूँ अपने से बना रहा हूँ इसकी चार्जिंग खत्म हो गई थी इसलिए उससे नहीं बनाया था अब बताना है मजा आ रहा है मुझे वे इधर मुँह कर अच्छा आपने आज क्या क्या खाया आपने आज क्या क्या खाया है आपने आज क्या क्या खाया है ओ हाँ बोले क्यों वो बोले क्यों नहीं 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 अभी पनिशमेंट देंगे चैलेंज बार हो गाइस ये देखिए इसने बोला इसकी चैलेंज से बाहर होते हैं ना बताएं आप ये चैलेंज से बाहर होगा
जी तो फिर मैं अभी वैसे ही मोबाइल लेके आया, मैंने कहा चलो व्लॉग बना लेते हैं। इधर आके देखा तो ये भाई साहब सो रहे हैं। अब 24 चैलेंज का कहा था और खुद मजे से सो रहे हैं। जरा इसको मैं अपने तरीके से उठाता हूँ। उठ जा, उठ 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 जाना, उठ जा, उठ जा, चल। अभी तक कुछ बोला तो नहीं है? क्या कर रहे है? ओए फिर से बोला, चैलेंज आ रहा है तेरा। ओह अभी ओह कर रहे हो। नहीं कुछ भी नहीं, नहीं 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 नहीं, जरूरत नहीं है। ना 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 ना। गुड हो गया, इसी तरह उठा रहे हो। गुड हो गया। The next day. Two hours later. ओ मेरी आवाज वापस आ गई ओए, ओ मेरी आवाज वापस आ गई ओए, ओए ओए 24 घंटे पूरे। यार कसम से अल्लाह का लाख लाख शुक्र है यार कि अल्लाह ने जुबान तो दी हुई है। कसम से ना बोलना ऐसा लगता था मैं तो पता नहीं गूंगा बन गया हूं, मेरी दुनिया खत्म हो गई है। मैं क्या मतलब हर किसी से आ ऊ ई आ ई ऊ पता नहीं क्या अपने इशारों में बात भी समझाना पता नहीं क्या। लेकिन शुक्र है यार, थैंक गॉड 24 आवर्स खत्म। लेकिन अब जो मैं रेहान के साथ करने वाला हूं ना वो रेहान को भी नहीं पता कि उसके साथ मैं क्या करूंगा। उसने मुझे 24 आवर गूंगा बनाया, उसको देखना मैंने 24 आवर मुर्गा ना बनाया तो फिर मुझे कहना आप ऐसी पनिशमेंट दूंगा ना कि उसका सब कुछ सीधा कर दूंगा। मम्मा, मम्मा जी आ गई मेरी आवाज वापस। बस अब बताओ आज क्या सीन है अफ्तारी का मम्मा? कल से लेके अभी तक मैं बोल ही नहीं रहा था। अभी मेरा टाइम पूरा हो गया है क्योंकि कल इसी टाइम व्लॉग स्टार्ट किया था, इसी टाइम मेरा टाइम पूरा हुआ जाता है। अब मैं ऐसा बोलूंगा ना कि मैं देखना ऐसा बोलूंगा कि पूरा पाकिस्तान देखेगा। ऐसा कहते हैं ना फाद मुस्तफा के, अब ऐसा करेंगे कि सारे देखेंगे
और रेहान के साथ ऐसी पनिशमेंट करूंगा ना कि सारे देखेंगे। सो खैर गाइस, एनीवेज यहां पर करते हैं व्लॉग को दी एंड। मिलते हैं आपसे इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए हिप